minutes. I'll just share my. Right. So very good morning, children. कैसे हो आप लोग सब? Hope you all are doing great. All right. तो आज हम बहुत important क्लास करने वाले हैं बेटा. हम जो हैं आपने फोनिक्स में आपने बचपन में ABCD का साउंड्स पढ़ा होगा कि ए को ए कहते हैं, बी को ब कहते हैं, सी को क कहते हैं, डी को ड कहते हैं. ऐसे आपने साउंड्स पढ़ा होगा. क्या आपको साउंड्स आता है या मुझे शुरुआत से आपको सिखाना है? अगर सिखाना है तो फोनिक्स करके टाइप कीजिए. अगर आपको सारे A to Z का साउंड्स पता है तो बहुत बढ़िया. अगर नहीं पता है और आपको मुझे सिखाना है तो आप मुझे फोनिक्स करके टाइप कीजिए. मैं आपको मैं साउंड्स बताऊंगी. तो बेटा जो सिंगल साउंड्स हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखती हूँ ए, ब, क, ये सारा बहुत लोग को आता है. मगर जब दो लेटर्स मिलके एक ध्वनि बनाता है, ओके, यहाँ पर देखो तो इसने एक लेटर एक अक्षर ने एक ध्वनि बनाई जो कि ए है और इसने ब बनाई. ओके, मगर यहाँ पर दो अक्षर मिलके एक साउंड करता है. देखा, सी भी है, एच भी है, तो ये दोनों मिलके एक साउंड करता है और इन्हें हम क्या कहते हैं पता है? हम इन्हें डायग्राफ कहते हैं. क्या कहते हैं? डायग्राफ कहते हैं. ओके, लिख लीजिए चाहिए तो. इन्हें हम कहते हैं डायग्राफ. तो बेटा डायग्राफ जो है, आपको जो दो लेटर्स मिलके एक ध्वनि मिलता है, तो ये जो है CH जो है, जो हिंदी में हम ऐसे हम लिखते हैं हिंदी में च, च, ये ध्वनि निकालता है. क्या निकालता है? च. ये जो है पूरा च है, मगर इसे हम हिंदी में सिर्फ च च च च. तो CH जो है क्या ध्वनि निकालता है? च च च च निकालता है. तो 90% जो CH है, 90% जो CH है वो आपको 90% जो है च च च च च ही निकालता है. 90%. तो वो 10% क्या हुआ? यानी कि 90% जो है वो ये वाला साउंड ही निकालता है, च च च. तो वो 10% में क्या क्या साउंड निकालता है वो ही आज हम क्लास में देखने वाले हैं. इतना तक क्लियर है? तो क्लियर बताइए बेटा. अगर रिपीट चाहिए तो मुझे आर करके टाइप कीजिए बेटा. तो मैंने क्या कहा, ये जो CH है वो च करके साउंड करता है और 90% वर्ड्स में च करके साउंड करता है. यही मैंने अभी आपको बताया था. तो 10% में आपको 10% जो है च जो है और ही कुछ साउंड निकालता है. वो क्या है हम देखेंगे, मगर अभी हम क्या करेंगे, पहले च जो CH जो है च च च साउंड निकालता है वो क्या क्या है हम देखेंगे. राइट. चलिए, तो मेरे साथ आप लोग सब है ना जोड़ जोड़ के पढ़िएगा. कोई भी ऐसा लेटर का नाम नहीं लेगा. यानी कि मैं यहाँ पर अभी आप देखिए, एक मिनट. यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो है, यहाँ इस पोर्शन को हम क्या कहते हैं? हम इसे छ ए न चिन. इसको कैसे पढ़ने का बेटा? ऐसे पढ़ने का इसको. ये CH को एक स्वर पढ़ने का, च ए न छिन्न. इसको कैसे पढ़ने का? छ ए ख. दोनों सी और क का साउंड निकालते हैं तो उनको दोनों को मिलके क पढ़ते हैं. इसको कैसे पढ़ते हैं? छ ए ठ चिट. ओके, च इट चिट, च इन चिट. तो अभी इसमें से कौन सा सही है? ये इसे ही कहते हैं चिन्ह. ये जो पोर्शन है इसे कहते हैं हम चिन्ह. ओके, राइट. यस, दीपा भंडारी ने कहा है CH जो है क्या साउंड्स निकालता है. वेरी गुड, थैंक यू सो मच. तो यहाँ पर ये जो है चिन, चेक और चिट. ओके, राइट. तो अभी हम क्या करेंगे, इसको टिक करेंगे अब. राइट.
तो हम इसको टिक करें। अभी अगला आप पढ़िए, ऐसे जोड़ जोड़ के जो आएगा आपके सामने जोड़ के पढ़िएगा। ये क्या है, पढ़िए। कोई भी बच्चा CHEST ऐसे नहीं पढ़ेगा। सब लोग क्या करोगे बेटा, आप लोग इसको पहचानोगे। CH जो है डायग्राफ है, तो CH जो है एक स्वर निकालता है जो च च च च ए स, ट, चेस्ट ऐसे पढ़ोगे, चेस्ट। जैसे हम हिंदी कैसे जोड़ के पढ़ते हैं, वैसे अंग्रेजी भी हम जोड़ के पढ़ सकते हैं। उसको बाय हार्ट करने की जरूरत नहीं है। ओके बेटा, क्लियर है तो क्लियर बताइए बेटा, अभी तक का क्लियर है? नहीं तो मुझे रिपीट करना है तो बताइएगा। राइट, जाऊं मैं आगे? राइट, हाँ बोला है आप लोग ने। से च ए क चिक, ये देखिए, च ए स, दो एस साथ में आएगा तो एक ही बार चेस करके एस पढ़ोगे, तो चेस। तो चेस्ट चिक चेस। तो ये जो है हम क्या करेंगे, इसे भी हम, अभी ये हमको पता है कि ये जो है चिक है, तो इसको ही टिक। तो अभी पता चल गया आपको कि च जो है 90% आप देख सकते हो कि च जो है च च च चसी है, जो है च च च का साउंड करता है। ये देखिए, च एस चेस, च ऑप चॉप, च एंट चैट। तो ये चेस हुआ, तो हम इसको ही टिक करें। राइट, अगला देखेंगे हम। ये बताइए क्या कर रहे हैं? राइट, हम क्या कर रहे हैं, चॉप कर रहे हैं। तो आप सेशन में रुकिएगा, क्योंकि अगला जो है मैं बहुत नया नया वोकैबलरी जो है, जो CH जो है अलग अलग साउंड्स करने वाला है। हमको आपको वो भी परिचय करने वाले हैं, जो आपने बहुत सारे वर्ड्स सुने नहीं होंगे। तो ये पता है हमको, ये चिप्स है। वेरी गुड। तो आप सबको पढ़ना आ रहा है ना, चिप चिप चैप, ये देखिए चैप है, ये चिल है, ये चैट है। ये सारे गप्पे लड़ा रहे हैं जिसे हम चैट कहते हैं, तो इसको ही हम टिक करें। वेरी गुड, सब लोग टाइप कर रहे हैं। जाजरा और खात बंगला और दीपा भंडारी, आपका स्कूल का नाम जरा बता दीजिए। तो सारे टाइप कर रहे हैं। ये आंसर्स क्या है, ये क्या है, कौन सा टिक करेंगे हम? ये जो है चेक है, च एक चेक। यहाँ पर चिप भी नहीं है, चिन भी नहीं है, तो चेक। ये देखिए, चिल, च इल चिल, च ऑप चॉप, च इन चिल, तो चिल चिल ही मैच होगा। राइट, तो बेटा अभी हमने देख लिया है कि च के क्या क्या मानी एक ही साउंड जो 90% होता है, जो च च च च है। अभी हम क्या देखने वाले हैं, CH जो है 3 प्रकार के साउंड करता है। ओके, एक जो है, जो हमने अभी देखा कि च च च च करता है हिंदी में, जो च जो 90% होता है। दूसरा जो है वो हिंदी में जो है क क क क क क क, हिंदी में आधा क है ना, वो वाला क। और दूसरा जो है हिंदी में आधा श। ओके, ये पूरा श होगा, मगर हमको क्या करना है, हमको आधा श ही हमको चाहिए, श करके जो बोलता है। सो इंग्लिश में बोला जाए तो इसको CH, हम इंग्लिश में साउंड करेंगे तो सी साउंड्स जब भी है आप ऐसे लिखोगे, इसके अंदर लिखोगे, ताकि आप ध्वनि के बारे में बात करो। ये च है, और दूसरा जो है क है, और दूसरा जो है श, जैसे शॉप में आपको आता है। तो ये 3 प्रकार के साउंड निकालता है। ज्यादातर आपको ये साउंड ही मिलेगा, मगर ये दोनों साउंड भी करेगा। अगर आप पूछ सकते हो कि मुझसे कि मैम हमको कैसे पता चलेगा कि कब वो क साउंड निकालता है, कब श साउंड निकालता है, तो वो बेटा प्रैक्टिस के साथ ही आएगा। ओके, यस, क्लियर है इतना तक, या रिपीट चाहिए? मैं देख रही हूँ आपको, तो मैं आगे बढ़ूं अभी वर्ड्स पर। क्लियर है तो सी करके टाइप कीजिए। यस, जाजरा खात बंगाल सभी टाइप कीजिए। यस, तो मैं अभी शुरू कर रही हूँ, आप क्लियर हो, मैं मुझे लगता है, क्योंकि किसी ने रिपीट नहीं बोला है, तो इसीलिए मैं आगे बढ़ रही हूँ। तो बेटा यहाँ पर
हर एक स्लाइड इसमें 6 वर्ड्स मैंने लिखे हैं। तो यहाँ पर आपका सवाल ये है, सेलेक्ट द वर्ड्स इन विच CH मेक्स साउंड। आपको इन 6 में से CH जो है श साउंड कहाँ पर निकालता है? चलिए मुझे बताइए, श साउंड कहाँ पर निकालता है? एक से अधिक वर्ड्स हो सकते हैं, तो आप मुझे चैट बॉक्स में टाइप कीजिए कि ए है या बी है या सी है या डी है या ई है या एफ है, इसमें से कौन सा है? हो गया? ऑल राइट, हो गया होगा, मैं मानती हूँ। राइट, तो आपने पहचान लिया है, टाइप किया है। यस, राइट, वेरी गुड। तो मैं क्या करती हूँ, हाँ वेरी गुड, सुपर, आप टाइप कर रहे हो कि आपको सी ऑप्शन बोला है दीपा भंडारी ने, और ए ऑप्शन और ई ऑप्शन बोला है। तो बेटा अभी मैं क्या करती हूँ, आपको सारा प्रोनाउंसिएशन करके बताती हूँ इसको कैसे करते हैं। तो इसको हम ब्रोशर श, इसको ये जो CH है यहाँ पर श का साउंड ही किया। ओके, श का साउंड किया। और यहाँ पर ये देखिए व इच च च च, तो यहाँ पर च च च का साउंड किया। तो यहाँ पर ये जो है CH, इसको बहुत लोग चैलवरी पढ़ते हैं या कैलवरी पढ़ते हैं, मगर इसको कैसे पढ़ने का मालूम है? शिवलरी। क्या पढ़ने का? इसको SH साउंड निकालने का। क्या करना है आपको, इस यहाँ पर CH जो है SH साउंड निकालना है, तो इसको शिवलरी ऐसे पढ़ने का। शेवलरी भी नहीं है, कैवलरी भी नहीं है, और चेवलरी भी नहीं, ये क्या है? शिवलरी है। ओके, अगला जो है यहाँ पर जो हम देख रहे हैं, ये एंकर है। तो यहाँ पर CH ने क्या स्वर निकाला? क वाला स्वर निकाला, के का साउंड, यानी हिंदी में बोला जाए तो ये वाला साउंड। और यहाँ पर इसे बहुत लोग सैचेट करके पढ़ते हैं, ये सैचेट नहीं है। इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं? शाशे, शाशे, शा, और यहाँ पर शे, शाशे। ओके, ये श वाला है। ये टी जो है यहाँ पर नहीं पढ़ना है आपको, साइलेंट है, शाशे पढ़ना है। ऐसे पढ़ोगे, गिव मी अ शाशे ऑफ ORS। ओके, जो छोटा प्लास्टिक या पेपर बैग में मिलता है, छोटी सी कोई भी पाउडर हो या कुछ भी चीज हो, उसे सैशे बोलते हैं, सैचेट नहीं बोलते हैं बेटा इसको। जे बहुत लोग इसे सैचेट बोलते हैं, जो नहीं पढ़ना है आपको। इसे क्या करना है? हमें सैशे। और ये तो आपको पता है, स और च, यहाँ पर च का साउंड। तो अभी हमने ढूंढ लिया, यहाँ पर प्रश्न क्या था, जो CH जो है कहाँ कहाँ पे श का साउंड निकालता है। तो कहाँ कहाँ पे किया? ये ब्रोशर में किया, शिवलरी में किया, और शैशे में किया। तो हमने पहचान लिया कि A, C और E में जो CH है श का स्वर निकालता है। यस, क्लियर है? तो क्लियर बताइए बेटा, बहुत बढ़िया से आंसर किया है आपने, JUPS भंडारी करके, वेरी गुड, निहारिका करके बताए हैं। राइट, let's now what we will do is we will just erase this and we will take the answer. What is this? Brochure, chivalry and sachet. परफेक्ट, परफेक्ट, बहुत बढ़िया से आप लोग सुन रहे हो। यस, अभी अगला आपके स्लाइड में आया है, आप लोग मुझे बताइए कि क्या है। यहाँ पर क्या है, अभी बता रहे हैं कि जो सेलेक्ट द वर्ड्स इन विच CH सेज क, आपको क क क करके कहाँ पर बोल रहा है ये जो CH है। चलिए, आप A, B, C या D या E या F करके टाइप कर सकते हैं। बताइए मुझे, CH जो है क का स्वर कहाँ कहाँ निकालता है? तो आप क्या कीजिए, जहां जहां आपको CH दिख रहा है उसको अंडरलाइन करके हिंदी में नीचे या इंग्लिश में आप लिख लीजिए कि यहाँ पर च च च साउंड करता है। तो या तो हिंदी में ऐसे लिखिए या तो इंग्लिश में ऐसे लिखिए।
साउंड की बात कर रहे हैं तो हम ऐसे लिखते हैं। और यहाँ पर इसको बहुत लोग शेफ करके बोलते हैं, शेफ बोलना चाहिए मगर इसको चेफ बोलते हैं। च च का स्वर निकालते हैं, मगर ये च नहीं है बेटा, ये क्या है, ये जो है श है। क्या है, शेफ है। यहाँ पर इसको करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या करना है हमको, शेफ करना है। श का प्रोनाउंसिएशन है। ये बहुत लोग गलती करते हैं, इसको चेफ चेफ बोलते हैं। वो चेफ बावर्ची को शेफ बोलते हैं बेटा, चेफ नहीं बोलते हैं। और ये जो है, ये जो है इसे क क क खॉड बोलते हैं। क, ये क का साउंड निकाला, हिंदी में लिखना है तो इसको ऐसे क क क, पूरा क मत बोलिए, क क क खॉड। ओके, यस आंसर दे दिया है कॉर्ड और ऑर्किड और स्कीम करके, राइट। तो अभी यहाँ पर देखिए, ऑ, यहाँ पर ऑर्किड पढ़ोगे या ऑर्चिड पढ़ोगे, चलिए बोलिए। यस, यहाँ पर क का स्वर ही निकालेंगे हम। यहाँ पर बहुत लोग इसे भी, ये दोनों वर्ड को बहुत लोग गलत प्रोनाउंस करते हैं, इसे जेफ कहते हैं और इसे ऑर्चिड कहते हैं। ये च नहीं है बेटा, क पढ़ना है इसको। तो ये ऑर्किड पढ़ने का है। क्या पढ़ोगे आप, ये एक फ्लावर होता है, एक फूल होता है जिसे ऑर्किड कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर भी क। ये क्या है, इसको क्या प्रोनाउंस करते हो बेटा, इसको शिनॉक करते हो, एस एच करो। और ये शिनॉक क्या है बेटा, बहुत लोग को मीनिंग पता नहीं रहेगा। शिनूक, सॉरी नॉक नहीं है, ऊ है, डबल ओ आएगा, तो इसलिए शिनूक बोलने का इसको। और इसको शिनूक क्यों, ये क्या है बेटा, ये एक बड़ी सी सैल्मन फिश होती है और वार्म हवा भी होती है। बहुत दो तीन मीनिंग होते हैं। और हेलीकॉप्टर जो आर्मी में इस्तेमाल करते हैं, जैसे CH-47 शिनोक करके, ऐसे हेलीकॉप्टर भी होते हैं जिसे शिनोक कहते हैं। ओके, और यहाँ पर आ गया स्कीम, स्कीम। तो यहाँ पर क का प्रोनाउंसिएशन किया। मान लीजिए यहाँ पर क नहीं करके मैं श करती हूँ, शीम, शीम पढ़ना आएगा, गलत है। मान लीजिए च पढ़ रही हूँ, चीम, शचीम ऐसे आ रहा है, वो भी गलत है। हमको यहाँ पर स्कीम पढ़ना है, स्कीम। ओके, राइट, इज इट क्लियर? यस, सो व्हाट आर द आंसर्स, व्हाट डिड वी गेट, कि कहाँ कहाँ पे CH ने क साउंड किया, एक तो कॉर्ड में किया और एक में ऑक्सिड में किया और यहाँ पर स्कीम में किया। ऑल राइट, तो हम अभी एक हटा दें, तो आप ऐसे एक एक वर्ड के नीचे उसका स्वर लिखिएगा ताकि आप कभी भी में उसको गलत प्रोनाउंसिएशन नहीं करें। ऑल राइट, हाउ इज द क्लास, इज इट इंटरेस्टिंग? इंटरेस्टिंग है तो आई टाइप कीजिए। आपको अच्छा लगा या पहली बार सुन रहे हो? मैं ऑलरेडी फोनिक्स आपको पिछले क्लासेस में सिखा चुकी हूँ, अगर आपको ये याद है कि नहीं मुझे पता नहीं है। तो आप बराबर आंसर कर रहे हो सभी लोग, वेरी गुड, क्लियर है करके खात पंगला बता रहे हैं। थैंक यू सो मच खात पंगला। तो इसका आंसर हम टिक करेंगे। हम कॉर्ड में क का साउंड सुनाई दिया हमको, तो यहाँ पर कॉर्ड में और ऑर्किड में और स्कीम में। इंटरेस्टिंग है करके बता रहे हैं सीगे चंदापुर और दीपा भंडारी, खात पंगला को सभी को क्लास अच्छा लग रहा है, इंटरेस्टिंग आई करके टाइप किया है। थैंक यू सो मच। आप लोग बहुत ऐसे सारा प्यार दीजिएगा। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको नया वोकैबलरी भी दूं और इंग्लिश कैसे सही तरीके से प्रोनाउंसिएशन आपका होना चाहिए वो भी आपको मैं दे रही हूँ, राइट। अभी यहाँ पर क्या सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट द वर्ड्स इन विच CH सेज, क्या है यहाँ पर च च च का साउंड, तो जो 90% साउंड जो करता है ये तो बहुत इजी है। तो जो च है कभी कभी आगे लगता है, कभी कभी पीछे भी च में खत्म होता है। तो अगली क्लास में हम ये भी देखेंगे जो CH है, यहाँ पर मैं लिख के बताती हूँ, CH जो है CH में खत्म होता है और TCH में खत्म होता है। तो ये दोनों, इसको भी हम च पढ़ते हैं, इसको भी च पढ़ते हैं, दोनों को ही हम च च च हिंदी वाला च च च पढ़ते हैं। तो कभी कब CH स्पेलिंग में खत्म करना चाहिए, कभी TCH में खत्म करना चाहिए। क्या आप लोग को ये क्लास चाहिए, CH में खत्म करना है या TCH में खत्म करना है? चाहिए तो यस करके टाइप कीजिए।
तो अगली क्लास में मैं आपको ये वाला स्पेलिंग रूल भी लाऊंगी। ओके, राइट। अगर आपको ये भी चाहिए CH में खत्म होना है या TCH, तो यस करके टाइप कीजिए, तो मैं आपको अगली क्लास में वो लाऊं। तो चलिए अभी हम आते हैं CH जो है च का साउंड कहाँ पर करता है। तो यहाँ पर आप देखोगे इसको कैसे पढ़ोगे बेटा, इसको चिजल चिजल करके पढ़ोगे। कैसे? च इज एल चिजल ऐसे पढ़ोगे। तो यहाँ पर तो इसने च का साउंड निकाला, राइट। यहाँ पर क्यों हमेशा यू के साथ ही आएगा। आप कोई भी वर्ड में देख लो, क्यों अकेला आएगा ही नहीं। क्वीन देख लो, क्वैक देख लो, कहीं भी देख लो, क्यों जो है इस चेले को हमेशा साथ में लेकर ही चलेगा। क्यों जो है क्या बोलेगा, मुझे तो बहुत डर लग रहा है, यू मेरे साथ आना। ऐसे करके यू को हमेशा अपने साथ ले जाता है। तो आपको इसको कैसे साउंड पढ़ना है, क्व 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 ए न, च। यहाँ पर भी उसने च किया। ये कैसे पढ़ोगे बेटा, इसको श श श साउंड करना है हमको। यहाँ पे क्या करना है, श साउंड करना है, SH का साउंड करना है। ऐसे पढ़ोगे बेटा इसको, शैग्रिन शैग्रिन, न शैग्रिन पढ़ने का। शैग्रिन का मतलब क्या है मालूम है, निराशा। ओके, निराशा होती है, राइट। ओके, ये देखिए ह इंच, तो यहाँ पर च। ये क्या है, क्रोम, ये क क क क क का आवाज निकाला उसने। यहाँ पर मोनार्क, यहाँ पर भी क का आवाज निकाला। ओके, क्लियर है? तो क्लियर बताइए बेटा, मोनार्क। यस, वेरी गुड बच्चे, मेरे बच्चे सारे बहुत बढ़िया से आंसर किए हैं। कि एक तो आपने बी और डी बताया है, बी और डी, यस बी और डी, हाँ सही बताया आपने। और ए भी तो है बेटा, चिजल, वेरी गुड। तो चलिए जहां जहां पे कौन सा हमको, चिजल, क्वेंच और हंच, ये तीनों ही यहाँ पर च का आवाज निकालता है। तो अभी हमारा समय हो गया है स्पोकन इंग्लिश का। तो मैं आपको थोड़ा सा स्पोकन इंग्लिश करा देती हूँ, और ये अगली कक्षा में बाकी 3 जो क्वेश्चंस है कंटिन्यू करके हम, जो TCH और CH है, आप लोग ने सबने यस करके बताया है। तो ये जो है 4th और 5th क्वेश्चन हम अगली कक्षा में और वर्ड्स देखेंगे। तो चलिए अभी मैं क्या करती हूँ, अभी आपके साथ मैं स्पोकन इंग्लिश का सेंटेंसेस करती हूँ। तो हमने लास्ट क्लास में हमने देखा था, जब भी हमको कोई स्टेशनरी मांगनी है तो हम प्लीज जो स्वर्ण गोल्डन वर्ड है उसका उपयोग करते हैं, करेक्ट। तो हम कहते हैं कि प्लीज गिव मी अ पेन। तो इसको कैसे ऑर्डर करेंगे, हम इसको ऐसे लिखेंगे, प्लीज। प्लीज के बाद हम एक्शन वर्ड यूज करेंगे, गिव मी अ पेन। ऐसे लिखेंगे ना बेटा सही से। तो यहाँ पे अगला सेंटेंस भी आपको उल्टा पुल्टा किया रहेगा, तो आप उसको अरेंज करके मुझे टाइप करके चैट बॉक्स में भेजिएगा। बहुत खुशी हो रही है, सब लोग ने क्लास इंटरेस्टिंग कहा है, क्लियर है भी कहा है, और आपने कहा है कि आपको वापस ये रूल्स जो TCH CH का भी चाहिए, तो मैं जरूर नया नया स्पेलिंग रूल आपसे इंट्रोड्यूस कराऊंगी आप। वेरी गुड बच्चों। तो इसको लिखिए, मैं देखूं इसको कैसे लिखेंगे हम। हाँ कैसे लिखेंगे हम, प्लीज गिव, वेरी गुड, प्लीज गिव मी एन। यहाँ पर एन क्यों लगा, क्योंकि इरेजर जो है वावल में शुरू हो रहा है। तो हमने ये सारा लास्ट क्लास में भी देखा, प्लीज गिव मी इरेजर, एन इरेजर, प्लीज गिव मी अ पेन कर। तो मान लीजिए अगर आपको किसी ने पेन दे दिया, तो आप कौन सा गोल्डन वर्ड यूज करोगे। यस, आप कौन सा गोल्डन वर्ड यूज करोगे। तो जब भी आपको कोई चीज किसी से मांगनी है, तो आप प्लीज ये वर्ड्स यूज कीजिए, प्लीज गिव मी अ पेन, प्लीज गिव मी एन इरेजर। आपके मम्मा पापा से भी कुछ मांगनी है तो ये प्लीज जो वर्ड है बहुत बहुत नम्रता बताती है कि आप कितने, आपका कैरेक्टर के बारे में भी पता चल रहा है कि आपको कितना डिसिप्लिन और मैनर्स पता है। तो प्लीज इसका, जैसे मैं अभी बोल रही हूँ, प्लीज इसका प्रयोग कीजिए। तो कृपया इसका प्रयोग जरूर कीजिएगा, बहुत ही
ऐसे बोलते हैं ना काम की चीज है, तो ऐसे है ना, बहुत ही अच्छा लगता है प्लीज यूज करने से। तो अगर आपको किसी ने पेन दे दिया तो आप क्या कहोगे बेटा, क्या कहोगे, क्या कहोगे बेटा, जवाब में कौन सा गोल्डन वर्ड यूज करोगे? यहाँ पर हमको पता है कि ये जो प्लीज है गोल्डन वर्ड है। अगर आपको उस पेन को दे दिया किसी ने, तो आप कौन सा गोल्डन वर्ड यूज करोगे? यस, जी हाँ, सही पहचाना, थैंक यू करके आप बोलोगे। क्या कहोगे? थैंक यू। और थैंक यू किसके लिए बेटा? थैंक यू सिर्फ बोलना ठीक है, मगर पूरा अगर सेंटेंस बात करना हो, हमको इंग्लिश बात करना सीखना है ना बेटा। सिर्फ एक एक वर्ड में बात करेंगे तो कैसे हम इंग्लिश सीखेंगे? तो थैंक यू किसके लिए, के लिए को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? फॉर। हम बोलेंगे थैंक यू फॉर। और क्या कहेंगे? दी पेन। हम यहाँ पर दी पेन क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं बेटा? थैंक यू फॉर अ पेन भी तो बोल सकते हैं, क्यों हमने यहाँ पर द लिखा? कोई मुझे जवाब दे सकता है बेटा? यस, नवीन चंद्र ने कहा, हर्षिता ने कहा है थैंक यू करके, और सबने थैंक यू फॉर द पेन भी लिखा है। दीपा भंडारी थैंक यू, please is a magical word. Yes, it's a golden word, magical word. Absolutely right, Deepa Bhandari. Right. So can you please tell me now, why did we use the over here and use a over here? हमने क्यों यहाँ पर अ का प्रयोग किया है, मगर वो पेन को यहाँ पर द का क्यों प्रयोग किया है? Yes, can you tell me? Special pen. Okay, that's a special pen. Very good. So, exactly, that's a special pen. Why do you say it's a special pen? क्योंकि वो जो पेन आपने मांगा उस पेन को ही दिया है। ओके, कोई ऐसे ही आपको गिफ्ट कर रहा है कोई तो पेन, तो आप वो बोल सकते हो थैंक यू फॉर अ पेन। आप बोल सकते हो, ये गलत नहीं है बोलना थैंक यू फॉर अ पेन, क्योंकि आप निश्चित रूप से वो पेन के बारे में नहीं बात कर रहे हो। सो दिस, okay, did you understand the difference? When you say thank you for thank you for a pen, यहाँ पे आप स्पेसिफिक नहीं हो, you are not specific, okay, this is not specific, okay, not specific, यानी कि आप निश्चित रूप से वो पेन जो आपने मांगी उसको नहीं दिया गया है। मगर ये जो पेन है ना वो स्पेसिफिक है। ये जो पेन है ना आपने जो मांगा था उस पेन के बारे में बात करें। ये जो पेन आपने मांगा था ना, प्लीज गिव मी अ पेन, तो उन्होंने दे दिया, तो ये जो है स्पेसिफिक है। ओके, स्पेसिफिक है, यानी कि वो जो पेन आपने दी डॉग, आपने देखा होगा स्टोरी में सब, आप बोलोगे वंस अपॉन अ टाइम देयर वाज अ डॉग एंड एन एलिफेंट करके, मगर वापस उसी डॉग और एलिफेंट के बारे में सेंटेंस में बात कर रहे हैं तो आप अ डॉग नहीं बोलोगे, आप दी डॉग करके बोलोगे, क्योंकि वो कुत्ता वो एलिफेंट के बारे में बात कर। तो हम आपको वापस ये सारा सब आर्टिकल्स में पढ़ाएंगे, मगर जब जब हम मुझे टाइम यानी कि सूटेबल प्लेस लग रहा है, मैं आपको ये भी इंफॉर्मेशन दे रही हूँ, ताकि जब हम ग्रामर में आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो आपको ये चीज मैं याद दिलाऊंगी कि मैंने एक दिन आपको सिखाया था, पता है ऐसे। Yes, yes, we use it for specific things. Perfect, Deepa Bhandari. Yes, perfect. All right. So did you get it? So हम ये भी बोल सकते हैं ये भी, मगर जब पेन, वो ही पेन आपको, मान लीजिए ये राम ने, यानी आपने मांगा था राम, प्लीज गिव मी अ पेन, तो राम राजू ने आपको दिया था। राजू बोलोगा, राजू क्या बोलेगा? टेक इट, ऐसे करके कुछ बोल रहा है। राजू बोल रहा है, मैं टाइप ही कर देती हूँ, मुझे लिखने में मुश्किल हो रहा है। तो राजू कह रहा है, कहाँ पर मेरा है टाइपिंग, यस, तो राजू कहता है प्लीज टेक इट, या हियर यू गो बोल रहा है, टेक इट। तो आपको थैंक यू फॉर दी पेन ऐसे बोलना है। ओके, अभी समझ में आया है? ओके, थैंक यू फॉर दी पेन, राइट, यस, प्लीज टेक इट, तो आप कह सकते हो थैंक यू फॉर द पेन, राइट। तो अभी हम क्या करेंगे, इस सेंटेंस को अभी हम थैंक यू का सेंटेंस बनाएंगे। अभी ये देखिए,
अभी दूसरा यहाँ पर, अभी बताइए इसको कैसे अरेंज करोगे, बताइए मुझे कैसे अरेंज करोगे। वेरी गुड, आप क्या कहोगे, थैंक यू फॉर दी इरेजर। आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर दी इरेजर बन गया, वहां पर कैन यू गिव मी एन इरेजर आपने पूछा था, यहाँ पर दी इरेजर हो गया, क्योंकि वापस मैं दोहरा रही हूँ, आपने वो जो इरेजर मांगा था उसको आपने, राम ने मांगा था, राजू ने दे दिया, तो राम वापस बोल रहा है थैंक यू फॉर दी इरेजर। तो आप लोग ऐसे ही सेंटेंस कुछ, आप लोग जो जो रेगुलर आपके शार्पनर है उसको थैंक यू बोलने का या किसी से मांगने के लिए ऐसे सेंटेंस प्रैक्टिस कीजिएगा बच्चों। तो अगली कक्षा में मैं आपसे और भी ऐसे सेंटेंसेस लाऊंगी। ओके, तो ये सारा आप होमवर्क कीजिएगा, अगला ये भी आप होमवर्क कीजिएगा। इसको सब उल्टा पुल्टा कर दिया है, आपको कौन सा पहले आएगा बाद में आएगा करके आपको करना है। ऑल राइट, अगला लास्ट वाला और एक सेंटेंस, राइट। तो आज के लिए इतना ही बच्चा। आई होप यू ऑल एंजॉयड द सेशन। आई विल कम बैक विथ more spelling rules for today. That's all. जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद, धन्यवाद। थैंक यू सर।